दोस्तों ये स्लाइडिंग गेट है, इसको आप कैसे फिट कर सकते हो देखो। बनाकर ऐसे फिट करने के बाद ही आप फिट करना सीखिए और आप भी फिट करके देखिए। फिट करने के बाद ये आसानी से खोल फिटिंग हो जाएगा, कोई भी जात का किसी भी जगह पे अड़ेगा नहीं, रुकेगा नहीं।